नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए इस रिसीवर के बारे में बताएंगे। इसमें लाइट नहीं आ रही है तो आप इसे कैसे ठीक करते हैं, देखते हैं इसे खोलकर। इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही आती है कि इसमें सबसे ज़्यादा सप्लाई ख़राब होती है। ये वाली इसमें ये पिन होती है कार्ड वाली, इसको कार्ड बोलते हैं। इसमें नई सप्लाई लगा के देखते हैं। इस प्रकार लगा लेंगे, पुरानी को हटा देंगे। इस जगह आयरन की सहायता से टाँके रख देंगे। दोस्तों, इस प्रकार से सेट कर लेनी है। अब इसे चेक करके देखते हैं इसमें लाइट आई या नहीं आई। देखो दोस्तों, इसमें लाइट आ चुकी है। बहुत ही आसान तरीका है डालने का। सप्लाई कसते हैं। कस के कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। ये देखो, आपका रिसीवर चालू है।